दोस्तों ये हेड हो रहा है मारुति सुजुकी सिलेरियो का। हेड की सीटें कट रही हैं, इसके बाद वाल ग्राइंडिंग का काम शुरू होगा। तो फेस हो चुका है, अब टेपट सेटिंग की तैयारी है। दोस्तों ये हो रही है टेपट सेटिंग। तो टेपट मिल चुके हैं, हेड तैयार हो चुका है। ये देखिए गेज सब में जा रही है। और ये देखिए हेड बिल्कुल कंप्लीट है। अब ये गाड़ी में फिट होगा।